हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू होम फूड रेसिपीज़। आज हम बनाएंगे हांडवा, जो कि एक गुजराती रेसिपी है और इसे बनाना भी बहुत इजी है। हांडवा बनाने का एक स्पेशल कुकर आता है, उसमें ये बनता है, लेकिन आज हम इसे पैन में बनाएंगे। और इसे बनाने का आटा भी मैंने घर पे ही पीस के तैयार किया है। आप चाहे तो दाल और चावल दोनों को भिगो कर भी इसका आटा तैयार कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम उसकी सामग्री देख लेते हैं। हांडवा का बैटर बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है 1.5 कप जितना चावल का आटा। मैंने घर पे ही 1.5 कप चावल लेके उसे मिक्सी में कोर्सली ग्राइंड कर लिया है। और एकदम ज़्यादा भी कोर्सली नहीं रखना है और ना ही ज़्यादा पाउडर करना है, उस तरह का पीसना है। ये मैंने 1 कप जितनी चने की दाल को घर पे ही मिक्सी में पीस के उसे भी कोर्सली ग्राइंड कर लिया है। उसे भी एकदम कोर्सली ग्राइंड नहीं करना है, ना ज़्यादा पाउडर करेंगे। और ये मैंने आधे कप उड़द की दाल को मिक्सी में पीस कर पाउडर बना लिया है। उसका हमें पाउडर ही बनाना है। और ये मैंने आधे कप जितना खट्टा दही लिया है। तो मैंने एक बाउल ले लिया है, उसमें सबसे पहले हम सारे आटे मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो तीनों को पानी में भिगा कर भी उसे ग्राइंड कर सकते हैं। तो तीनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अब हम इसमें आधा कप जितना खट्टा दही डालेंगे। अगर आप फीका दही लेंगे तो उसे फर्मेंट होने में 3 से 4 घंटे ज़्यादा लगेंगे। तो खट्टा दही ही यूज़ करें। सब कुछ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैंने सब कुछ अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें हम ये आधा चम्मच नमक डालेंगे। दही के साथ नमक डालने से बैटर का जो फर्मेंटेशन प्रोसेस है वो जल्दी होगा। और ये मैंने 1 कप जितना पानी लिया है वो डाल देंगे। ज़रूरत पड़ने पर हम दूसरा पानी भी ऐड करेंगे। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। फिर से 1 कप पानी डालेंगे इसमें और अच्छे से मिक्स कर लेंगे, मतलब टोटल 2 कप पानी यूज़ हुआ है। तो मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब हम इसे किसी गर्म जगह पर फर्मेंट होने के लिए रख देंगे 12 से 15 घंटे के लिए। तो मैं अभी इस पर क्लीन रैप लगा के रख दूँगी। और अगर आपके पास क्लीन रैप ना हो तो आप इस पर इस तरह का कोई कपड़ा ढक के उसके ऊपर रस्सी बांध कर भी रख सकते हैं। तो मैं अभी इसे क्लीन रैप करके गर्म जगह पर 12 से 15 घंटे के लिए रख दूँगी। तो 15 घंटे बाद ये क्लीन रैप मैं हटा दूँगी इसके ऊपर से। तो आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा फर्मेंटेशन आया है हमारे बैटर में। तो अब हम इसकी हांडवा बनाने की सामग्री देख लेते हैं। और ये अभी गाढ़ा भी बहुत है, तो मुझे इसमें पानी भी ऐड करना पड़ेगा। तो हांडवा के लिए मैंने आधा कप जितनी लौकी ली है ग्रेट करके। आप लौकी को कम ज़्यादा ले सकते हैं। लौकी डालने से हमारा जो हांडवा है वो सॉफ्ट और टेस्टी बनेगा। 2 से 3 बड़े चम्मच हरे धनिया लिए हैं। 1 बड़ा चम्मच यानी कि 15 से 20 मूंगफली के दाने। लाल मिर्च पाउडर 1.5 बड़ा चम्मच। शक्कर ली है मैंने 2 चम्मच। अदरक लहसुन और हरी मिर्च की पेस्ट 2 बड़े चम्मच। आधा चम्मच हल्दी पाउडर। बेकिंग सोडा 1/4 टीस्पून। सफ़ेद तिल लिए है मैंने 1 बड़ा चम्मच। नमक स्वाद के अनुसार। 10 से 12 कड़ी पत्ते। और ये मैंने गरम तेल लिया है 2 बड़े चम्मच जितना। इसे मैंने अभी गरम करके ही लिया है। ठंडा तेल या रूम टेम्परेचर का तेल यूज़ नहीं करेंगे बैटर में। तो इस बैटर में सबसे पहले ये लौकी डाल देंगे। लौकी हमें बनाते वक्त ही ग्रेट करनी है, वरना काली पड़ जाएगी। ये हरे धनिया डाल देंगे। अदरक लहसुन और हरी मिर्च की पेस्ट डालेंगे। सफ़ेद तिल डालेंगे। स्वाद के अनुसार नमक। ध्यान रहे हमने बैटर को फर्मेंट करते वक्त भी नमक डाला था। हल्दी पाउडर डालेंगे। शक्कर डालेंगे। लाल मिर्च पाउडर।
तो इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये बाउल भी अभी छोटा पड़ेगा क्योंकि हमें इसमें पानी भी ऐड करना है, तो मैं इसे एक दूसरे बर्तन में निकाल के अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो मैंने इसे एक पतीली में निकाल लिया है और अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब हम इसमें ये गरम तेल डालेंगे और ये गरम तेल के ऊपर ही बेकिंग सोडा डालेंगे। इससे हमारा हांडवा बहुत सॉफ्ट बनेगा। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये मैंने 1 कप जितना पानी लिया है, ये थोड़ा थोड़ा इसमें डालते जाएंगे और अच्छे से मिक्स करते जाना है। बैटर ज़्यादा गाढ़ा और ज़्यादा पतला नहीं रखना है। फिर से थोड़ा सा पानी डालेंगे, मतलब एक कप में से मैंने 3/4 कप यानी कि पौना कप जितना पानी यूज़ किया है। तो फिर से एक बार अच्छे से सब कुछ मिक्स कर लेंगे। और इसकी कंसिस्टेंसी हमें इस तरह की रखनी है, आप देख सकते हैं। तो अब हम हांडवा बनाएंगे। मैंने पैन गरम करने रख दिया है। तो इस पैन में 1 बड़ा चम्मच तेल डालेंगे। तेल गरम होते ही उसमें मूंगफली के दाने डालेंगे। इस तरह से तेल को फैला लेना है पैन में। अब हम इसमें सरसों और तिल डालेंगे। सब कुछ हमें ज़रूरत के अनुसार यूज़ करना है, आपको जितना पसंद हो। कड़ी पत्ते डालेंगे। और अब हमने जो बैटर रेडी किया था हांडवा का, वो इसमें डालेंगे। इस तरह के एक बड़े लेडल से डालेंगे। टोटल 4 से 5 बड़े स्पून बैटर डालना है हमें। और इसके ऊपर ढक्कन ढक के हम धीमी आंच पे 7 से 8 मिनट तक इसे कुक कर लेंगे। स्लो फ्लेम पे ही कुक करना है। तो 8 मिनट बाद हमारा जो हांडवा है वो एक तरफ से रेडी हो चुका है। तो इसे अब हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। हमें इसे पलटाना है, लेकिन बड़ी सावधानी से इसे प्लेट में निकालना होगा। तो अब फिर से सेम पैन में हम थोड़ा सा यानी कि 1 चम्मच जितना तेल डालेंगे। फिर से मूंगफली के दाने डालेंगे। सेम प्रोसेस है। सरसों के दाने, कड़ी पत्ते और तिल भी डाल देंगे। तो अब ये जो हांडवा है इसे पलटा के हमें इस पैन में डालना होगा। थोड़ी सावधानी से डालना होगा ताकि वो टूटे नहीं। तो अब इसे स्लो फ्लेम पे हम ढक्कन ढक के 7 से 8 मिनट तक कुक करेंगे। तो 7 मिनट बाद हमारा हांडवा रेडी हो चुका है। गैस का फ्लेम ऑफ करके इसे एक प्लेट में निकाल के सर्व कर लेंगे। फ्रेंड्स, रेडी है हमारा हांडवा। पीछे से भी एकदम अच्छे से कुक हो चुका है। आप भी इस रेसिपी को ज़रूर से अपने घर पे ट्राई कीजिए। लेकिन अगर आप बिगिनर हो और इसे पहली बार बना रहे हो तो आप कोई छोटा पैन लेके मिनी साइज़ के हांडवा बनाइए, क्योंकि उसे पलटाने का प्रोसेस थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है। तो पहले छोटी साइज़ के ही बनाइए, तो वो आपके लिए ईजी रहेगा। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। सब्सक्राइब बटन के बाजू में जो बेल आइकन है उसे भी क्लिक कीजिए ताकि आपको मेरे हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अगर आपको मेरा ये वीडियो गुजराती में देखना हो तो उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन, बाय।